हेलो गैस, स्वागत है आप सभी को मेरे इस नए ब्लॉग में। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपनी लाइफ में मस्त होंगे। तो गैस, आज का ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले चैनल पर जो भी नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो आज का ब्लॉग कुछ खास नहीं बन पाया गैस, क्योंकि आज हो गया बारिश होने के कारण पोपट हो गया। बारिश अभी जस्ट छूटा है और उससे पहले हम गए थे दुकान, और उसी टाइम से जो बारिश होना स्टार्ट हुआ जो अभी बंद हुआ है। तो अभी हम जस्ट आए थे यहाँ घूमने के लिए जखरा। पीछे मेरे पेड़ उड़ देख सकते हैं, हरा हरा भीगा हुआ है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मौसम देखकर। देखिए, मौसम से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बारिश हुआ था और सड़क पे भी थोड़ा थोड़ा पानी लगल है। अभी हम बैठे थे यहाँ पे पुला पे, देख सकते हैं पुला पे आए थे घूमते घूमते आए साइकिल से। तो अभी यहाँ पे बैठे हुए हैं और देखिए पुला पे बैठे हुए हैं। गाइस देखिए, मौसम ख़राब है अभी भी। तो आज का ब्लॉग कुछ खास नहीं बन पाया, तो कल इंटरेस्टिंग ब्लॉग बनाए, कल मस्त ब्लॉग बनाएंगे, क्योंकि आज मौसम ख़राब होने के कारण नहीं बना पाए। तो कल अच्छा से बनाएंगे। और